एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में नूरी नाम की एक बेहद खूबसूरत सफेद बिल्ली रहती थी। उसकी नीली आंखें चांद जैसी चमकती थीं। नूरी की चाल इतनी नाजुक थी कि लोग उसे परी बुलाने लगे। एक दिन गांव में एक भूली भटकी चिड़िया घायल मिली। नूरी ने उसे अपने नर्म पंजों से सहलाया, अपने दूध से उसे ताकत दी। धीरे धीरे चिड़िया ठीक हो गई और उड़ गई, लेकिन हर सुबह वह नूरी के पास लौटकर उसका गाना सुनाती। इस तरह एक बिल्ली और एक चिड़िया की अनोखी दोस्ती ने सबका दिल जीत लिया। इस खूबसूरत बिल्ली के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर दो प्लीज।